दीक्षा भूमि के अंडरग्राउंड पार्किंग को लेकर जो आम्बेडकर वादियों में जो एक संभ्रम निर्माण हुआ है उसी को लेकर आज हम आपको सच्चाई क्या है वो हम आपको बताएंगे तो आ, काम शुरू है ये आ, पार्किंग का काम शुरू है और इसका ही विरोध जो अम्बेडकरी जो जनता है तो अम्बेडकरी अनुयाई है उनके द्वारा किया जा रहा है डेवलपमेंट हो रहा है और किस प्रकार से दीक्षा भूमि का डेवलपमेंट होने के बाद किस प्रकार से दीक्षा भूमि रहेगी ये मैं आपको पहले वीडियो दिखाऊंगा आप ये वीडियो देखिए और बताइए कि ये वीडियो में दीक्षा भूमि किस प्रकार से दिखती है रुपये पूर्णांक कोटी निधि खर्च कर दीक्षा भूमि ऐतिहासिक विकास प्रकल्प दीक्षाभूमी स्मारक समितीसोबत राबविण्यात येत आहे नागपूर महानगर प्रदेश विकास प्राधिकरण यांना प्रकल्प बांधणीसाठी नोडल एजन्सी म्हणून शासनाद्वारे नियुक्ती करण्यात आली आहे या संपूर्ण प्रकल्पाचे डिझाईन भारतातील सर्वोत्तम अशा डिझाईन असोसिएट या कंपनी मार्फत करण्यात येत आहे या कंपनीला भारतातील अनेक सांस्कृतिक स्मारकांच्या बांधणीचा अनुभव आहे दीक्षाभूमीच्या बावीस पूर्णांक आठ शून्य एकर परिसरातील विविध स्थळे स्तूपांचे नवीनीकरण आणि नूतनीकरण या प्रकल्पामध्ये अंतर्भूत आहे स्तूपाच्या सभोवताल असणारे क्लिन आणि ड्रमच्या आकाराचे कॉलोनेड पश्चिम घाटाच्या बौद्ध वास्तुकलेच्या समृद्ध शिल्पातून प्रेरणा घेऊन बांधण्यात येणार आहे याकरिता शिवपुरी दगडात कोरलेल्या रेलिंग चैत्य कमानी सुशोभित केले आहे दीक्षाभूमीच्या स्तूपाच्या प्रवेशद्वारा आधी चार तोरणद्वारांची निर्मिती करण्यात येणार असून हे चार तोरणद्वार साची येथील तोरणद्वारांची प्रतिकृती आहे दीक्षाभूमीच्या सभोवताल असलेले वॉल कंपाउंड नव्याने शिवपुरी दगडामध्ये बांधण्यात येणार असून त्याची सभोवताल लांबी चारशे तीन मीटर व उंची दोन पूर्णांक चार मीटर असणार आहे ही वॉल कंपाऊंड साची भरुत आणि अमरावती येथील अशोकन स्तूपांच्या हमीरका रेलिंगपासून प्रेरित आहे दीक्षाभूमी परिसरात उच्च दर्जाचे व्याख्यान केंद्र एक हजार एकशे अठ्ठावीस पूर्णांक त्र्याहत्तर चौरस मीटर क्षेत्रफळ उभारण्यात येणार असून या केंद्रामध्ये डॉ बाबासाहेबांच्या जीवनाची संपूर्ण माहिती लघु चित्रफितीच्या माध्यमातून नागरिकांना दाखवण्यात येणार आहे या प्रकल्पामध्ये पाचशे लोकांकरिता एक हजार एकशे चाळीस पूर्णांक अठ्याहत्तर चौरस मीटर मध्ये ओपन एअर थिएटर उभारण्यात येणार आहे या मध्ये नागरिकांना धम्मदेश ऐकण्याची व्यवस्था करण्यात येणार आहे अकरा हजार सहाशे नऊ पूर्णांक सोळा चौरस मीटर क्षेत्रफळामध्ये बेसमेंट पार्किंगची व्यवस्था करण्यात येणार आहे मुख्य स्तूपामध्ये प्रवेशद्वाराकरिता असलेल्या चार प्रवेशद्वारांची पुनर्निर्मिती करण्यात येणार आहे या प्रवेशद्वारांची रुंदी सहा मीटर तर, तर उंची तीन पूर्णांक आठ मीटर एवढी असणार आहे दीक्षाभूमी परिसरातील मुख्य स्तूपाच्या सभोवताल परिक्रमा मार्गाची निर्मिती करण्यात येणार आहे या संपूर्ण मार्गाची रुंदी सहा मीटर असणार आहे दीक्षाभूमी परिसरात वेगवेगळ्या कार्यक्रमांकरिता तीनशे अडुसष्ट पूर्णांक सत्तर चौरस मीटर क्षेत्रफळाच्या ग्रीन रूम व अँटी चेंबरच्या व्यवस्थेसह अतिशय उत्तम असे व्यासपीठ बांधकाम शिवपुरी दगडामध्ये करण्यात येणार आहे या प्रकल्पाचे आणखीन एक वैशिष्ट्य म्हणजे सारनाथ येथील अशोक स्तंभाची अकरा मीटर उंचीची प्रतिकृती या परिसरात उभारण्यात येणार आहे दीक्षाभूमी परिसरातील बोधी वृक्षाच्या संवर्धनाकरिता येथे परिसराची सुद्धा नूतनीकरण करण्यात येणार आहे येथे बसण्याची व्यवस्था करण्यात येणार आहे विविध वृक्षांची लागवड केल्यामुळे या परिसरातील हिरवळीत अधिक भर पडणार असून एकंदरीत परिसर सुंदर आणि सुशोभित होणार आहे दीक्षाभूमी परिसरात असलेल्या मुख्य प्रवेशद्वाराची नव्यानी उभारणी करण्यात येणार असून या द्वाराची उभारणी सुद्धा शिवपुरी दगडामध्ये करण्यात येणार आहे सोबतच नागरिकांचे साहित्य ठेवण्याकरिता क्लॉक रूम तसेच रूम सुरक्षा तपासणीकरिता करण्यात येणार आहे या संपूर्ण परिसराची मलनिस्सारण व्यवस्था होण्याकरिता शंभर के एल डी क्षमतेचे सीवेज ट्रीटमेंट प्लांटची व्यवस्था तसेच अग्निशामक यंत्रणा सुद्धा करण्यात येणार आहे अत्याधुनिक पायाभूत सुविधा कार्यक्षम नियोजन आणि सखोल सांस्कृतिक सामाजिक मुळे प्रतिबिंबित करणारी मजबूत वास्तुशिल्प अशरती सांस्कृतिक स्थल एक बेंच मार्क है आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है अम्बेडकर वादी जो है आंदोलन कर रहे हैं पार्किंग को लेकर और तो तगड़ा बंदोबस्त भी यहाँ लगाया गया है यहाँ पुलिस बंदोबस्त आप देख सकते हैं और यहाँ पे जो है ये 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 जो काम है इसी को लेकर आम्बेडकर वादियों में एक यानी आक्रोश निर्माण हुआ है और पुलिस का बंदोबस्त भी यहाँ पे लगाया गया है लेकिन मैं सच्चाई बताऊंगा मैं आपको एक तो इंजीनियर है यहाँ पे सर नमस्कार क्या नाम है आपको ये जो दो चार दिनों से जो चल रहा है पार्किंग को लेकर क्या बताना चाहूँगा हम तो यही बताना चाहेंगे कि ये जो भी कुछ काम हो रहा है जनता के भलाई के लिए हो रहा है शिक्षा भूमि का पुनर्वसन हो रहा है ये हम बताना चाह रहे हैं पर कुछ लोगों ने यहाँ पे ऐसा अफवाह फैला दिए है कि कोई यहाँ पे गड्ढा करके मेट्रो का पार्किंग बना रहा है ये बना रहा है वो बना रहा है ऐसा अफवाह फैला दूर पर ये सब गलत है ये सब पूरा पुनर्वसन का काम हो रहा है यहाँ पर साथ में पार्किंग के साथ साथ पूरा जो दिख रहा है शिक्षा भूमि का ये डेवलपमेंट हो रहा है उसके साथ साथ वहाँ में ईज एरिया बन रहा है पूरा डेवलप हो रहा है ये सब हम लोगों को समझा रहे वो समझ नहीं पा रहे और हमारा काम रोक रहे उसमें तो क्या हो रहा है हमारी लेबर भाग रही है साइड से काम नहीं कर पा रही हमारा रास्ता है अगर आपको आप लोग को इतना भी दिक्कत है जिन्होंने हमको काम दिया है उसने आप लोग काम किया बिल्कुल लेबर वायर लिए काम किया है उनसे कॉन्टैक्ट कीजिए कितने करोड़ का ये काम एक सौ तीस करोड़ का काम है तो ये कब तक के डेवलप हो जाए चौबीस महीने का मैंने की तारीफ का छः महीना हो गया है इनमें हमारा पार्किंग का काम पैंतालीस से का सब हो गया है तो हम तो महीने तो ज़्यादा से ज़्यादा कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं जल्द से जल्द ये बताइए ये कि आखिर जो अम्बेडकर वादी है फैला लिया उनके मन में कि अगर तो ये है उसको धक्का लगेगा ये हो जाएगा बहुत लग गया और यहाँ की ज़्यादा नहीं है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है तो की यहाँ पर बहुत खुदाई नहीं हो रही जो कि उनको धक्का पाए ये 24 महीने में पूरा कंप्लीट हो जाएगा यानी दो साल में कंप्लीट यस और ये शो शुशोभित रहेगा यस यस आपका नाम पूरा बताइए और आपका पद बताइए मुकेश वृंदा ने ये क्वालिटी इंजीनियर है यहाँ पर देखिए ये मुकेश वृंदा ने जी है ये क्वालिटी इंजीनियर है और इन्हीं के माध्यम से ये जो है पार्किंग का काम किया जा रहा है डेवलपमेंट का काम किया जा रहा है इनका कहना है कि ये जो है मेट्रो की पार्किंग नहीं है ये जो यहाँ पे उपासक उपासिकाएं जो आएंगे और जो पर्यटक आएंगे उसके लिए ये पार्किंग है और सुशोभित ये पार्किंग है और डेवलपमेंट हो रहा है वाकई डेवलपमेंट हो रहा है चौबीस महीने में ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा अभी छः महीने हो गए आपको मैं बताना चाहूँगा छः महीने में देखिए कितना डेवलप होगा अगर ये बन जाएगा तो कितनी सुंदर हमारी ये पवित्र दीक्षा भूमि दिखेगी ये आप अनुमान कीजिए मैं आपने वो वीडियो भी दिखा आपने देखा होगा हमने जो आपको वीडियो दिखाया डेवलपमेंट का और एक ही हमारा अम्बेडकर वा जो अनुयायी है उपासक उपासिकाएँ हैं है। उनको एक ही कहना हमारा है कि जो विकास का काम होता है उसमें बाधा मत आई विकास होने दीजिए दो करोड़ के ऊपर में ये निधि यानी शैंक्शन हो चुका है और ये सैंक्शन निधि किसके लिए हुआ है तो हमारे ही जहाँ पर डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर जी ने पाँच लाख लोगों के साथ में बौद्ध धम्म का दीक्षा ली वहाँ का डेवलपमेंट हो रहा है और ये डेवलपमेंट होना बहुत जरूरी है कई सालों बाद ये डेवलपमेंट हो रहा है और अम्बेडकरी जो जनता है उन्हीं की मांग थी कि दीक्षा भूमि का विकास होना चाहिए अब जब दीक्षा भूमि का विकास हो रहा है 200 करोड़ के ऊपर जब निधि आया है और काम शुरू होकर छः महीने हुए हैं चौबीस महीनों का ये काम है तो उस पर हमारी विनंती है हमारे आई बी एम टी नाइन के माध्यम से अम्बेडकरी जो अनुयायी उपासक उपासिकाएं जो है उनको हमारी विनंती है कि ये विकास होने दीजिए क्योंकि ये जो दीक्षा भूमि है सभी की है तो विकास दीक्षा भूमि पे हो रहा है उस विकास पर विकास को होने दीजिए कोई बाधा न लाइए तो आप देखते रहिए आई भीम टीवी नाइन न्यूज हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए आइकॉन बेल बटन दबाना न भूले धन्यवाद नमस्कार जय भीम और नमो बुद्ध